All right, India Today has some exclusive footage of the main accused here, Sanjay Roy, on the night of the deadly rape and murder. It's our exclusive information that we have. We've accessed the CCTV footage here showing Sanjay Roy entering the hospital premises at 4:03 a.m. Well, this is what you will see in depth, as you see at this point in this video here, that you see Sanjay Roy walking into the hospital premises at 4:03 a.m., 34 seconds in the CCTV footage. We're looking at him walking into the hospital premises right after the rape and murder. The accused also comes out of the seminar hall, and that's the footage that we have here showing you clear movements of Sanjay Roy. This is a big update. Certainly, it gives a lot of insights to the CBI who's investigating the case to suggest that Sanjay Roy walked in at what time exactly, he spent how much time inside the hospital premises, and he walked out alone. So all of this kind of sets the record straight, and it kind of gives some perspective to the CBI's investigation that we've had some portions of it that we've accessed, and here the CCTV footage almost corroborating the pointers we got of the CBI report in the top court. So let me take you through. We hear through the CCTV footage, 4:32 a.m. is when he exited. So to take you through the order here, 4:03 a.m. he walks in, and he steps out by 4:32 a.m. Looking at the CCTV camera, he goes back towards the seminar hall. Sanjay Roy realizes that there is a CCTV camera. He's even looking at the cameras there, realizing that there's a CCTV camera. And in this part, we're looking at Sanjay Roy still having a helmet in his hand and a Bluetooth set that eventually went missing, but he had the Bluetooth set and he had his helmet in the hand. Later, when Sanjay Roy was arrested, the Bluetooth, which was already sealed, automatically connected with his phone. Now, the CCTV footage bringing a huge dimension, a huge development in this case to show where this investigation could lead towards. Arvind Oja with this exclusive update for us. Arvind, please give us more on the CCTV footage we have. Yahan par India Today pe pehli baar CCTV footage dikhai de raha hai. Sanjay Roy chalke andar jaate hue aur 30 minutes से थोड़ा ज्यादा उसके बाद वो बाहर भी आ रहा है और वो रियलाइज भी करता है कि एक सीसीटीवी फुटेज है, शायद उसको कैप्चर कर रहा है. क्या आप एक्सप्लेन कर सकते हो इस फुटेज? बिल्कुल, देखिए, और ये इंडिया टुडे पर मेगा एक्सक्लूसिव न्यूज ब्रेक हम कर रहे हैं, क्योंकि लगातार 9 अगस्त के बाद से अलग अलग थ्योरीज चल रही है. सीबीआई भी इस मामले की जांच करी और फर्स्ट टाइम इंडिया टुडे जो संजय राय अक्यूज है उसकी उस रात जिस रात ये पूरा इंसिडेंट हुआ अस्पताल में आजकर हॉस्पिटल में उसकी मौजूदगी का एविडेंस हम ये दिखा रहे हैं जो हमने एक्सेस किया है सीसीटीवी ग्रैब जिसमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो अक्यूज संजय रॉय है वो आजकल अस्पताल के अंदर वॉक करता हुआ दिखाई देता है और ये सीसीटीवी इमेज ठीक सेमिनार जो हॉल है उसके पास कॉरिडोर की है जहां पर संजय रॉय टी शर्ट पहना हुआ है, जींस पहना हुआ है, उसके हाथ में हेलमेट है और ये हेलमेट कोलकाता पुलिस के जो जवान हैं वो यूज करते हैं. हाथ में हेलमेट है और उसके बाद फिर वो वहां से वॉक करते हुए सेमिनार हॉल की तरफ जाता है. सेमिनार हॉल में वो जाता है, उसके बाद एंट्री करता है, वहां पर जो क्राइम है उसको अंजाम देता है. उसके बाद जब वो वापस लौटता है तो एक ब्लूटूथ उसका स्पॉट पर क्राइम सीन पर छूट गया था, लेकिन संजय रॉय जब वापस आता है तो उसे पता चल जाता है कि वो सीसीटीवी कैमरे में कैद हो रहा है, जिसके बाद वो कुछ सेकंड के लिए वापस जाता है बैक साइड सेमिनार हॉल की तरफ और उसके बाद फिर वापस तेजी से सीसीटीवी कैमरे में दिखाई दे रहा है कि वो तेजी से चला जा रहा है. तो ये फर्स्ट टाइम ये एस्टेब्लिश हम कर रहे हैं क्योंकि अलग अलग थ्योरी चल रही है. कोलकाता पुलिस ने पूरी तरह से जांच की थी और सेमिनार जो हॉल है उसके सामने तो कोई सीसीटीवी नहीं है, लेकिन कॉरिडोर में पूरा सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है. उस सीसीटीवी में ये जो संजय रॉय है ये कैप्चर हुआ है और फर्स्ट टाइम क्राइम सीन के आसपास संजय रॉय की जो मौजूदगी है उसका क्लिंचिंग एविडेंस हम इंडिया टुडे पर दिखा रहे हैं कि देखिए ये जो सीसीटीवी जो कैमरे से में कैप्चर ये तस्वीर है ये संजय रॉय की है और संजय रॉय उस रात 9 अगस्त को हॉस्पिटल आरजीकर हॉस्पिटल के अंदर मौजूद था. उसने जो विक्टिम है उसका रेप किया, उसका मर्डर किया और उसके बाद
वो वापस वहां से जाता हुआ दिखाई दे रहा है। जो आसपास जितने सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं वो सभी एक्सेस किए गए हैं। जो ये टाइमिंग है उस टाइमिंग के आसपास कोई भी सेमिनार हॉल के आसपास नहीं गया था। ये जो सीसीटीवी है, इसी सीसीटीवी के आधार पर जो कोलकाता पुलिस ने संजय रॉय को जीरो इन किया था और उसके बाद अरेस्ट किया था, इसलिए हम बोल रहे हैं कि ये क्लिंचिंग एविडेंस है। और चाहे सीबीआई इसकी इस मामले की जांच करे, ये जो सीसीटीवी है जिसमें संजय रॉय की मूवमेंट दिखाई दे रही है सेमिनार हॉल के आसपास, वो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है क्योंकि जब संजय रॉय सीसीटीवी में फर्स्ट टाइम एंट्री करते हुए दिखाई देता है उस वक्त टी शर्ट पहना होता है, जींस पहना होता है, हाथ में हेलमेट होता है और गले पर ब्लूटूथ का वायर होता है। लेकिन जब वो वापस आता है तो वो ब्लूटूथ का वायर गायब होता है और वही ब्लूटूथ क्राइम सीन पर मिलता है, जिसके बाद ब्लूटूथ के जरिए और कुछ इन्वेस्टिगेशन, जो ह्यूमन इंटेलिजेंस की इन्वेस्टिगेशन है जो आने वाले वक्त में इंडिया टुडे उसका भी खुलासा करेगा, उसके जरिए संजय रॉय को अरेस्ट किया गया था। लेकिन जब से ये इंसिडेंट हुआ है अलग अलग थ्योरी चल रही है, जिसके बाद इंडिया टुडे की टीम ने कोलकाता में काफी टाइम तक इन्वेस्टिगेट किया और हम एक्सेस कर पाए सीसीटीवी को, जिसमें साफ साफ ये दिखाई दे रहा है कि संजय रॉय 9 अगस्त को 4 बजे के आसपास उस आजकर हॉस्पिटल के अंदर मौजूद था और बाकायदा स्पीड से जो उसका जेस्चर पोस्चर था वो साफ साफ ये दर्शाता है कि वो किसी चीज की तलाश में था और कई कमरों को उसने झांका, उसके बाद सेमिनार हॉल के अंदर से जाके जो रेप और मर्डर की वारदात को अंजाम दिया।